अरे विराट कोहली की तो सब सही सही चल रहा था, सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ने वाला था, अचानक अनुष्का प्रकट हो गई। चंद्र ग्रहण हो गया रे, चंद्र ग्रहण। जिंदगी बहुत जबरदस्त थी, कोई दिक्कत नहीं थी, ना फुटवर्क में दिक्कत, ना कंसंट्रेशन में दिक्कत, कुछ दिक्कत नहीं, सब वैसा का वैसा है। आप देख लो विराट कोहली का किसी शॉट में कमी नहीं है, कुछ नहीं है, सब बापू है। लेकिन पांव भारी हो गया, अनुष्का आ गई।